और जो जो लोग ठीक होके आते हैं कोविड से, स्वामी जी, देखते हैं कि कई बार उनको खांसी रहती है, वो खांसी हफ्तों महीनों तक जाती नहीं है। क्या उसका भी कुछ ऐसा इलाज है क्या? और क्या जो ठीक होके आते हैं उनको थोड़ा सा अपने फेफड़ों को, अपने पूरे रेस्पिरेटरी सिस्टम को पुरानी वाली फॉर्म में लाने के लिए कुछ टाइम लगता है क्या, या उसके लिए भी कुछ आपके पास है क्या? बहुत कुछ है। मैं तो कहता हूँ जितने भी लोग कोविड नेगेटिव होकर के आए हैं वो भी ये ना समझें कि तुमने बहुत बड़ा किला जीत लिया, बहुत बड़ा युद्ध जीत लिया। सावधानी हटी, दुर्घटना घटी। थोड़ी सी असावधानी आपको बड़े खतरे में डाल सकती है और मौत के आगोश में भी सुला सकती है। मैं डरा नहीं रहा हूँ। प्राणायाम करो, केवल एकमात्र प्राणायाम। दूध में हल्दी, शिलाजी, च्यवनप्राश या च्यवनप्रभा, ये सब चीज़ें हम बताते हैं लोगों को, लेकिन मैं कहता हूँ भाई तुम अपने इनर स्ट्रेंथ बढ़ाओ ना। भस्त्रिका, कपालभाति, उज्जाई, अनुलोम विलोम, भ्रामरी, उद्गीत, नाड़ी शुद्धि, ये प्राणायाम कभी न छोड़े। सूर्य नमस्कार कभी न छोड़े। उष्ट्रासन, भुजंगासन, सलभासन, धनुरासन, मरकटासन, छोटे छोटे आसन 5 से 10 आसन जरूर कर लें। फिर बहुत ज़्यादा खांसी है तो कंठामृत ज़बरदस्त है। एक हमने स्वासारी क्वाथ दिव्य पेय बताया हुआ है, उसको उबाल करके पीते रहें। कंठामृत चूस लें, नहीं तो लवंग आदि, खदरादि वटी चूस लें, नहीं तो अपने घर में लौंग है, मुलैठी है, काली मिर्च है, मिश्री है, इलायची है। लौंग को थोड़ा सा आधा भून लें, पूरा ना भुने, आधा भूनते हैं तो थोड़ी फूल जाती है। ये लौंग, ये काली मिर्च, ये मुलैठी, ये मिश्री चबा लें, नहीं तो ये तो ज़बरदस्त है ही कंठामृत, तो इसको चूस लें। तो ये छोटे छोटे उपाय हैं, इनको अपना करके लंग का बहुत इफेक्ट हुआ है। तो मैंने कहा ये सासारी गोल्ड ले, कितना लंग 50, 60, 70, 90% तक जिनका लंग डैमेज हो गया था मानिक भाई, उसको मैंने अच्छा किया है ये सासारी खिला करके। सासारी क्वाथ, सासारी प्रवाही, सासारी वटी और सासारी गोल्ड, कोई भी एक ले लें। यदि बहुत सीवियर प्रॉब्लम है लंग की तो सासारी गोल्ड है, नहीं तो सासारी क्वाथ प्रवाही से काम चल जाता है। बहुत ज़्यादा कफ कोल्ड है तो सासारी के साथ पंचकोल और डाल लें, उससे हमारा श्वसन तंत्र और पाचन तंत्र दोनों एक साथ अच्छे हो जाते हैं मानिक भाई। ये छोटे छोटे उपाय हैं, इनको अपनाएंगे तो कोरोना के कॉम्प्लिकेशंस को हम बिना किसी एलोपैथी के दवाई के, बिना किसी केमिकल के, बिना किसी जहरीली चीज़ों के नेचुरल तरीके से अपने आप को हील कर सकते हैं। प्रकृति और परमेश्वर ने वो ताकत हमारे अंदर दी है मानिक भाई। नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें, और हाँ, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। चाहे कोई ब्रेकिंग न्यूज हो या कोरोना वायरस से जुड़ी कोई भी अपडेट, पॉलिटिक्स हो या आपकी जेब से जुड़ी कोई खबर, इलेक्शन की कोई न्यूज हो, कोई कंट्रोवर्सी हो या फिर कोई वायरल वीडियो, सब कुछ मिलेगा न्यूज़ 24 पर। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए न्यूज़ 24।